राजेश जी के ऊपर जो है तंत्र बाधा है, फेफड़ों में इन्फेक्शन है, फेफड़ों में पैच बन रहे, जख्म की तरह पैच बनते जा रहे, जिसके चलते खांसी हो रही है। चिंता ना करें, आज से ही आराम मिलना चालू हो जाएगा। माता रानी का बीज मंत्र रोज जप करना है। लक्ष्मी बंधन है, प्रगति बंधन है, सूखा रोग लगा हुआ है, मारन तंत्र का प्रयोग है, पितृ जो है पीड़ा में है, आपके संतान सुख की प्राप्ति नहीं हो रही है। सही है, यही सब परेशानी है, हो जाएगा ठीक। जाओ।